अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपका मेज़बान समी ख़ान आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आया हूँ। ओरिएंट कंपनी का फ्रिज है जो कूलिंग का स्टार्ट तो होता है लेकिन कूलिंग नहीं कर रहा है। गाइस इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है। हेलो गाइस, अभी हम ये चेक करेंगे कि फ्रिज स्टार्ट तो होता है लेकिन कूलिंग नहीं कर रहा है। अभी इसका फॉल्टेशन पता करेंगे कि इसमें क्या मसला है। सबसे पहले इसका मेन तार सीरीज़ के साथ लगाएंगे। ये सीरीज़ बोर्ड है, सीरीज़ के साथ लगा के चेक करेंगे कि भाई इसमें करंट तो आ रहा है। अभी डायरेक्ट में चेक करेंगे। ये गाइस मैंने डायरेक्ट पे लगा दिया। गाइस यहाँ पे आप देखो एम्पेयर 0.8 इशारिया। इसका मतलब ये है कि हम लोगों का फ्रिज ऑन है। अभी इसका कूलिंग वगैरह चेक करेंगे कि इसमें कूलिंग आ रहा है या नहीं। गैस इसमें गैस वगैरह नहीं है। अभी इसका गैस ये इसका जहाज से पंच हो चुका है। ये हम लोग यहाँ पे अभी तोड़ेंगे, अभी चेक करेंगे कि इसमें गैस है या नहीं। गैस जहाँ पे पंच हो चुका है, अभी हम लोग ये जो पाइप है इसे यहाँ से तोड़ देंगे। गाइस यहाँ पे आप लोग देख रहे हो ना, इस फ्रिज में गैस बिल्कुल नहीं, हल्का सा गैस है। इस मतलब ये है कि इसमें कोई लीकेज वगैरह है। लीकेज है इसमें, या तो फ्रीज़र में होगा या तो कंडेंसर में। गाइस अभी हम इसके जो टांके वगैरह है ये निकालने के बाद इसमें फ्रीज़र में अलग सा प्रेशर देंगे और कंडेंसर में अलग सा प्रेशर देकर हमें पता चल जाएगा कि इसमें फ्रीज़र में लीकेज है या कंडेंसर में लीकेज है। गाइस ये इसका कंडेंसर है और अंदर भी बॉडी में भी कंडेंसर है। दूसरा जो इसका फ्रीज़र, ये इसका फ्रीज़र है। यहाँ पे तो हमें पता नहीं चल रहा है कि कहाँ से लीकेज है, लेकिन ये प्रेशर देने के बाद ही हमें पता चल जाएगा कि इसका कंडेंसर में लीकेज है या फ्रीज़र में लीकेज है। गाइस ये फ्रिज ओरिएंट कंपनी का फ्रिज है और डेनफॉस कंप्रेसर इसमें लगा हुआ है, ऑन है लेकिन कूलिंग नहीं कर रहा है। इससे हमें ये पता चल गया कि इसमें गैस नहीं है, लेकिन इसका कंप्रेसर बिल्कुल ठीक है। अभी इसमें हम लोग प्रेशर देंगे फ्रीज़र में अलग सा और कंडेंसर में अलग सा। इसके बाद हमें पता चल जाएगा कि इसमें क्या मसला है। गाइस मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके लाइक करके और बेल का बटन क्लिक करके, क्योंकि जो मज़ीद वीडियो का लिंक है आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और इसके बाद हम लोग इसको अलग से अलग सा फ्रीज़र को अलग और कंडेंसर को अलग सा प्रेशर दे के हमें इसका पता चल जाएगा इसमें क्या मसला है।